यह Jio 220 का फ़ोन है। इसमें चार्जिंग की और बैटरी कनेक्टर की प्रॉब्लम है। ये फ़ोन ऑन नहीं होता है। बैटरी ओके है। हमने दूसरे फ़ोन में भी चेक कर लिए हैं। इसका जो बैटरी कनेक्टर है यहाँ पे ये सब टूटा हुआ है। ये रंगा से बनाया हुआ है और इसमें चार्जिंग पिन टूटी हुई है। इसको हम दूसरी चेंज करेंगे। इसको हम ओपन कर लेंगे। ये हमारा Jio 220 है। इसमें चार्जिंग पिन और बैटरी कनेक्टर को चेंज करना है। इसके पहले हम सिम को रिमूव कर लेंगे, निकाल लेंगे। अब इसमें जो चार्जिंग पिन और बैटरी कनेक्टर को चेंज करना है। इसका मॉडल नंबर Jio 220 B है। इसे बैटरी कनेक्टर और चार्जिंग पिन को चेंज करना है। इसे माइक चाइना लगा हुआ है। इसको हम ओपन कर लेंगे और इसमें जो माइक लगी होती है उस माइक को हम लगाएंगे। अब इसमें हम बैटरी कनेक्टर और चार्जिंग पिन को चेंज कर देंगे, निकाल लेंगे। ये हमारा बैटरी कनेक्टर निकल गया है। अब इसमें हम न्यू जैक लगा देंगे। इसको थोड़ा हम क्लीन कर लेंगे, साफ कर लेंगे। ये हमारा बैटरी कनेक्टर निकल चुका है। अब इस पर हम दूसरा लगा देंगे एसएमडी की मदद से। ये हमारा न्यू कनेक्टर है। इसको हम लगा देंगे। ये हमारा कनेक्टर लग गया है। अब इस जैक को हम निकाल लेंगे। ये पहले से टूटा हुआ था। इसमें चार्जिंग शो नहीं कर रही थी, चार्जिंग नहीं चल रही थी। ये हमारा चार्जिंग जैक ओल्ड वाला है। अब इसको हम थोड़ा क्लीन कर लेंगे, साफ कर लेंगे। इसको अच्छी तरह साफ करना है। कोई भी प्रिंट आपस में जुड़ी नहीं होनी चाहिए। इसमें अब हम न्यू जैक को लगा देंगे। ये हमारा न्यू जैक है। इसमें थोड़ा पेस्ट को लगा लेंगे। अब इसको हम लगा देंगे। ये हमारा न्यू जैक है। अब इसको हम एसएमडी की मदद से लगा देंगे। ये हमारा न्यू जैक लग गया है। थोड़ा जूम कम कर देंगे। अभी ओल्ड वाले जैक को हम हटा देंगे। ये दोनों कनेक्टर हमने हटा दिया है। अब इसको हम ओके निकाल लेंगे। अब इसमें जो हमने चार्जिंग जैक को और बैटरी कनेक्टर को लगाया, इसमें थोड़ा पेस्ट लगा के इसमें जितनी भी प्रिंट है हम सही कर देंगे। इसमें आपस में कोई भी प्रिंट आपस में जुड़ी नहीं होना चाहिए। ये चार्जिंग कनेक्टर हमारा लग चुका है। अब इसको हम अब इसमें हम चार्जिंग लगा के चेक कर लेंगे, क्योंकि इस पर चार्जिंग पिन और बैटरी कनेक्टर टूटा हुआ था। ये हमारा न्यू चार्जिंग लगा दिया है। अब इसको चेक कर लेंगे, क्योंकि विदाउट बैटरी में भी चार्जिंग शो कर जाता है। ये हमारा चार्जिंग तो ओके हो गया है। इसमें बैटरी भी लगा लेंगे।
ये पहले बैटरी कनेक्टर और चार्जिंग पिन टूटा हुआ था। अब इसमें माइक को भी चेंज करना है। इसमें माइक को भी चेंज कर देंगे। इसमें थोड़ा पेस्ट लगा के इसको साफ कर लेंगे। अब इसमें हम न्यू जैक लगा देंगे। ये हमारी न्यू माइक है। अब इसमें है असेंबली की मदद से माइक को लगा देंगे। यह हमारा Jio 220B का फ़ोन है। इसमें माइक, चार्जिंग पिन और बैटरी कनेक्टर टूटा हुआ था। इसमें माइक जो लगी हुई थी ओल्ड थी, उसमें आवाज़ की प्रॉब्लम थी। ये हमारी माइक लग गई है। इस फ़ोन में हमारी माइक लग चुकी है। अब इसको हम थोड़ा जूम कम कर लेंगे। अब इसको हम चेक कर लेंगे। इसमें माइक, सिम और चार्जिंग कनेक्टर की प्रॉब्लम थी। इसमें हमने चेंज कर दिया है। इसमें आवाज़ की प्रॉब्लम थी। ये हमारा चार्जिंग भी चालू हो गया है। अब इसको ऑन करके चेक कर लेते हैं। इसमें माइक की प्रॉब्लम थी। ये हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है Jio 220 का। इसमें बैटरी कनेक्टर जो था वो टूटा हुआ था, इसको हमने चेंज कर दिए हैं। ये फ़ोन डेड की स्थिति में था, ऑन नहीं हो रहा था। इसमें जो BSI लाइन थी वो कंपोनेंट टूटा हुआ था। इसमें चार्जिंग की भी प्रॉब्लम थी। ये हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है। इसमें कुछ टाइम ज़्यादा लग जाता है ऑन होने में। इसमें कार्बन लगा हुआ है कहीं कहीं पे। ये हमारा फ़ोन ऑन हो गया है। नेटवर्क भी ओके है। अब इसमें हम माइक चेक कर लेंगे। इसमें कैमरा ओपन करेंगे। इस फ़ोन में हम कीपैड पत्ता लगा लेंगे, क्योंकि ये बटन चिमटी से दबाने में अच्छे से वर्क नहीं करते हैं। ये पत्ता हमने लगा दिया है। पहले बटन दाबने पे प्रॉब्लम हो रही थी। ये हमारा कैमरा है। इसको ऑन करेंगे, वीडियो पे लाएंगे, ओके करेंगे। हेलो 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 हेलो। इसमें कैमरा पे रिकॉर्ड हो जाती है आवाज़। अगर माइक की प्रॉब्लम है तो चेक हो जाता है माइक सही है या गलत है। अब इसको प्ले करेंगे। हेलो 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 हेलो। ये माइक हमारी चालू हो गई है। चार्जिंग भी ओके है। यहाँ पे चार्जिंग लोगो बन के आ रहा है। यहाँ पे अब इसको हम पैक कर देंगे। ये हमारा फ़ोन चालू हो गया है। अब इसमें बैटरी डाल के चेक कर लेंगे।
ये हमारा फ़ोन ओके हो गया है। कीपैड भी ओके हैं। हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, अगर नहीं किया है तो कर लें। कमेंट में ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी।